أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك زينا لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. اس آیت سے پہلی آیت میں لوگوں کے بد عقیدگی کا تذکرہ تھا، عقیدے میں بگاڑ. مثلاً فلاں کے نام سے نکال دیا، یہ سمجھے کہ یہ اللہ کے پاس قرب اور نزدیکی پانے کا ذریعہ سمجھ بیٹھے تھے. زراعت باڑی میں کئی چیزیں کیا کرتے تھے، اللہ کے نام سے حصہ نکالتے، بتوں کے نام سے نکالتے، پھر اپنا نکالتے، پھر جب ضرورت محسوس ہوتی اللہ کے حصے کو جس مد میں خرچ کرنا ہے نہیں کرتے، جو غریبوں اور مسکینوں کا تھا بلکہ اپنی ذات کے اوپر خرچ میں لا لیا کرتے تھے. اس تفسیر سے، اس مطلب سے یہ بات بھی ذہن میں آئے گی، یتیموں کے اوپر، غریبوں کے اوپر خرچ کرنے کا عقیدہ تو تھا نا، دین کا ایک حصہ ہے نا. سارے مشرکین کو دین کا ہی دعویٰ تھا، بلکہ دین کے نام کی نسبت دین ابراہیمی کی طرف جوڑ رکھا تھا. یعنی دین سمجھ کر، عبادت سمجھ کر، نیک کام سمجھ کر خرابیاں پیدا کرتے چلے. اسی لیے دین اسلام کے اندر انسان کی عقل کو دخل نہیں دینا ہے. قرآن کے آج بھی بعض احکام ایسے ہیں جس کی حکمت ہم ڈھونڈنا چاہیں ڈھونڈیں، یہ حکمت وجہ یہ بتا دی گئی بھی ہے کہ یہ حکم فلاں وجہ سے دیا گیا ہے. اس میں حکمت یہ ہے، لیکن بعض صورتوں میں جب زمانے کے رد و بدل سے کئی چیزیں ترقی پا جانے کی وجہ سے جو دشواری تھی وہ دشواریاں ختم ہو چکی ہیں، پر پھر بھی حکم باقی ہے. اگر اس کو وجہ سمجھ کر کسی انسان کو یہ اختیار مل جائے کہ اب اس کی ضرورت نہیں، ختم کر دیا جائے، تو اسی بنیاد کے پر بیسوں چیزوں میں خرابی اس طرح پیدا ہو جائے گی جس طرح دین کا نام، دین کا دعویٰ لے کر مشرکین مکہ نے بھی دین کو بگاڑ کر رکھ دیا تھا. اس لیے اجازت نہیں کہ ایک بیسوں مثالیں ہیں جس کی وضاحت یہاں پر نہیں کریں گے ہم. اب اس طرح انسان کے عملی زندگی میں بھی خرابی پیدا کیا تھا، اس کا نام دے رکھا تھا انہوں نے دین کا. اب ان کے کام جو تھے کیسے تھے، جو آج بھی کم و بیش کرتے ہیں انسان. جن قوموں کے متعلق ذکر کیا گیا ہے وہ تو آج بھی ہیں، مشرکین آج بھی ہیں. غیر اسلام سے تعلق رکھنے والے کئی مذاہب ہیں، ہر ایک کا دعویٰ دین کا ہے، ہر ایک کا مقصد اللہ کو پانے کا ہے، وغیرہ وغیرہ. لیکن تمام چیزوں میں اپنی عقل کو، رسم کو، رواج کو، خاندان کے طریقے، زمانے کے طریقے، ہمارے قوم کے طریقے، ہمارے ملک کے طریقے، ہمارے شہر کے رسم و رواج، یہ چیزیں نہیں آنا.
उनमें से चंद खराबियों का जिक्र करते हैं आज की इस आयत से और इसके बाद वाली दो आयतों में, करीब करीब एक दूसरे से जुड़ा हुआ माना मतलब मफहूम है। पहली आयत में है, अब इनकी खराबी को अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इनको ये अमल करना अच्छा समझने के काबिल कर दिया, यानी इन्होंने किया, निस्बत अल्लाह ने अपनी तरफ की। वो कज़ालिक ज़य्यना, इसी तरीके से यहाँ पर मुज़य्यन करके बताया, अच्छा करके बताया, यानी ये काम बहुत अच्छा है। किन्ने मुशरिकों के बहुत सारे शुरका ने, मुशरिक कहते हैं उसी को किसी को अल्लाह की ज़ात में अल्लाह के काम में शरीक कर दिया हो, इबादत का दर्जा देता हो, मुकद्दस मानता हो, ये काम उन्हीं से हो रहा, उन्हीं के कहने पर हो रहा, उनके मंशे पर हो रहा, यहाँ शुराका से मुराद जिन मुराद हैं, पुजारी मुराद हैं, या इस किस्म के और चीज़ें इस्लाम से जुड़े हुए अफराद में भी, जहाँ दीन की सही तालीम तरबियत ना हो बीसियों चीज़ों में, जैसे मुजाविर वगैरह फलां फलां, उन सारी चीज़ों में अगर मामला ढूंढने तलाश करें, रस्म और रिवाज की कई एक चीज़ें, यहाँ बैठना नहीं, यहाँ खाना नहीं, या फलां चीज़ में फलां फलां बीसियों चीज़ें, और वो सब अकीदे के लिहाज से, अकीदत के लिहाज से, इबादत के लिहाज से, ख़ुद को मनवाने के लिहाज से, ये समझना है कि हम पाक हो रहे हैं, ये ज़ाहिरी ख्याल है, हकीकत में अकीदे के अतबार से गंदे हो रहे हैं। तकद्दस का, पाकी का नज़रिया अल्लाह ताला की ज़ात के साथ है, तो इनके शुरका ने मुशरिकों के बहुत सारे इन शुरका ने इनके लिए अपने औलाद को कत्ल करना भी बड़ा अच्छा करके बतला दिया। जिनमें से बच्चों का कत्ल करना था, बच्चों को जिंदा दफन करना था, और जिसको कहते हैं आज भी बलि चढ़ाना कहते हैं, कुर्बानी दे देना कहते हैं, ये जिन्नात के वसवसे या इस जैसे इससे लगे हुए अफराद जो शैतानी सिफत होते हैं, काम और जहन रखने वाले होते हैं, उसके तवील तारीख और तफसीलात हैं। अरब के कई कबीले के अफराद थे, बच्चों की पैदाइश को अच्छा नहीं समझते थे, कम बेश आज भी ज़माने में भी एक बड़ी तादाद है जिसको बोझ समझते हैं। यानी बड़े हो तक पालना करना, फिर किसी के हवाले करना, हमारी ज़िंदगी की पूंजी उनके ऊपर चली, सर्फ हुई, एक तरीके से फाके का इम्कान है, तंगी का इम्कान है, फिर दूसरे किसी को यानी बच्ची देकर किसी गैर को अपना दामाद बनाना, अपने बराबर दर्जे में उसको लाके बिठा दिए, अपने बराबरी का दर्जा देना, ये सब शैतानी वसवसे इन चीज़ों की वजह से वाक़ियात की कसरत है। इख्तसार के साथ इनके बदअमली की तरफ वजाहत है कि ये बदअमली थी, इस्लाम ने आकर जो मुसलमान हुए इनसे ख़त्म किया, किसी और तरीक़े से कहलाते हैं मुसलमान करता है तो फिर वो अक़ीदे की सफाई हुई नहीं, दीन ईमान में पुख्तगी से दाखिल नहीं हुआ, ऐसों को हुक्म है क़ुरान में एक से ज़्यादा जगह, एक जगह तो वाज़ेह अल्फाज़ में
या अय्युहल्लज़ीन आमनु उद्खुलू फिस्सिल्मि काफ्फा। मोमिनो तुम ये इस किस्म के खराबियां दाखिल मत करो। मुसलमान का मतलब है पूरे मुसलमान बनो, हर छोटी बड़ी चीज में, जिंदगी के हर शोबे में इस्लाम ही के ऊपर अमल करो। कोई और गलत किस्म की चीज उसको उसमें दाखिल मत करो। ऐसा कर कर लियुर्दूहुम, इस तरीके से खुद अपने औलाद को हलाक कर देते थे, बर्बाद कर देते। इसी उर्दू से, उर्दू में भी वही लफ्ज़ अरबी का, रद्दी, वेस्ट, बेकार। लियुर्दूहुम वली यलबिसू अलैहिम दीनहुम, इस तरह उनके ऊपर ये शैतान ने, ये वसवसा पैदा करने वालों ने, शैतान सिफत और काम करने वालों ने दीन की हकीकत को खल्त मल्त करके, मुश्तबे करके रख दिया। उस किस्म के अमल करने वाले फिर उसमें भी फिरका बंदी, उसने एक रस्म रिवाज कर दिया, उसमें एक रस्म रिवाज कर दिया। अब ये चीज वलौ शाअ अल्लाहु मा फ़अलू, ये आयत कई तरीके से उसके बाद काम का जोर, पारे तीन की इब्तदाई आयत में वलौ शाअ अल्लाहु मख्ततलू, ये लड़ रहे मिल रहे, अगर अल्लाह की मर्जी होती, अल्लाह चाहे तो कोई भी आपस में ना लड़े। यहाँ भी इसी जिक्र है वलौ शाअ अल्लाहु मा फ़अलू, ये गलत रस्म व रिवाज, तौर तरीक़े दीन को बिगाड़ के अतबार से जो बिगड़े हुए इंसान हैं उसमें लगे हुए हैं। अगर अल्लाह की मशीयत होती दो चीज़ें हैं, एक मशीयत है यानी अल्लाह का इरादा जिससे सारी चीज़ों को, कायनात को पैदा करके रखा है, फिर उसके बाद एक दूसरी मंजिल, दूसरी मंजिल में जो इख्तियार कसब की है वो बंदे की तरफ है, बंदा करता है। हर चीज़ को वजूद में लाने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। जो चीज़ मत करो फरमा रहे हैं अल्लाह ताला, पैदा उन्होंने किया। जो चीज़ करने का हुक्म है उसके खालिक भी अल्लाह ताला है। कायनात की कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जिसको वजूद किसी और ने बख्शा हो। तो अल्लाह तबारक ताला अगर चाहते तो ये लोग, ये जो किसी को कत्ल करना, ये आमाल में गलती करना, ये नहीं करते। यानी ये हिकमत है, मशीयत है अल्लाह ताला की। ईमान वालों से खिताब है कि इसमें भी अल्लाह ताला की हिकमत और मशीयत है, लिहाजा तुम क्या करो, फजर हूँ, बताना है बताओ, समझाना है समझाओ, नहीं समझते नहीं हटते, उनको छोड़ दो, वो करेंगे। उमा यफ्तरून, और जो कुछ ये मन घड़ बातें, तोहमत जैसी बातें कर रहे हैं वो ये कि ये सारी की सारी चीज़ें कहकर ये कहते थे कि अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह यही चाहता है, यही दीन है, ये सब इफ्तरा है। इसी किस्म का बदअमली इनकी थी। मज़ीद ये कहते थे कि अपने जानवरों में से बाज़ जानवरों को अलग करते थे। पारे साथ में इसकी तफसील गुज़रे, बुहैरा, साहिबा, वसीला, हाम, मुख्तलिफ नामों से मुख्तलिफ कैफियत के साथ बुतों के नाम के लिए छोड़ देते, वक्फ कर देते, उसके साथ छेड़खानी करना मना है, उसका दूध पीना हराम है। अगर वो जानवर अगर बच्चे जन्म दिए तो उसको ज़ुबा करते, या उस जानवर को ज़ुबा का वक्त आता तो जो ज़ुबा करते, उसके पेट में बच्चा होता उसको ज़ुबा करते। कहते
और ये जो जानवर जो मखसूस कर दिए गए हैं सिर्फ मर्द हजरात खा सकते हैं, औरतें उसको हाथ भी नहीं लगेंगे। जानवर का बच्चा जिंदा पैदा होता तो उसको भी जुबा करते, आज भी शरीयत में वही हुक्म है जुबा करने का। कोई जानवर काटे अगर उसके पेट में बच्चा है जिंदा है तो उसको भी जुबा करना जायज है। वो जुबा करते बदअमल ये करते, एक तो भूतों के नाम पे करते वो गलत था, दूसरे कहते हैं कि सिर्फ मर्द हजरात खा सकते हैं। अगर मुर्दा पैदा होता तो कहते थे कि अब ये औरतें भी खा सकते हैं मर्द भी खा सकते हैं, सबके लिए जात है। अल्लाह ने अपने बंदों में इन जैसी चीज़ों में कहीं भी फर्क नहीं किया, खाने पीने की चीज़ों में कोई भी एक चीज़ भी ऐसा इस्लाम में नहीं मिलती ये सिर्फ मर्द हजरात खा सकते हैं औरतें नहीं खा सकते, ये फर्क कहाँ से निकाले। ये जानवर हैं और ये खेती है, ये हराम है। उन जानवर से अल्लाह कहते कि ये हराम है फलां के लिए और दूसरों के लिए, लेकिन हलाल भी हैं, जिसको हम बोलेंगे वो हलाल होगा। जैसे उनके पुजारी कह देना या मुजाविर कह देना वगैरह वगैरह, नहीं फुला खा सकता है, फुला हाथ लगा सकता, फुला हाथ नहीं लगा सकता, फुला आगे बढ़ सकता, फुला आगे नहीं बढ़ सकता, ये कहाँ से निकाले। पहले तो एक काम, फिर उसके अंदर ये तरीक़े, उसमें एक अकीदत खुरब खुदाबंदी का वगैरह वगैरह, निज़ाम ही इनका ये जाम बातिल था। ये और कई जानवर हराम खराब दे दिए गए, उनका खाना और कई जानवर जिनके ऊपर अल्लाह का नाम नहीं लेते थे, भूतों के नाम के ऊपर जुबा करते थे और ये कहते थे कि ऐसा ही तरीक़ा है, ऐसा ही दीन है, जब दीन बोले तो ऐसा ही अल्लाह का हुक्म है, ये इफ्तिरा है, मन घर बातें झूठ अल्लाह के ऊपर। सैयद जीम अल्लाह ताला फरमाते बहुत जल्द उनको इनके ऐसे झूठ बयानी तोहमत मन घड़त चीज़ों की, उसको इफ्तरा कहते हैं, अल्लाह ताला ज़रूर सजा देकर रहेगा। इसी बदअमली से मुतालिक इस आयत में भी ये भी था, उनकी बदअकीदगी में ये जानवर उसके पेट में बच्चा है। माफ़ी भूतूनी हाजिला नाम, फलां कस्म के इस जानवर के पेट के अंदर जो कुछ है यानी वो पैदा हो जाए तो उस पर हक सिर्फ मर्द हजरात का है, औरतों का नहीं। वो मुहर्रम अला अज़वाजिन, और हराम है हमारे बीवियों पर, मर्द हजरात खाएंगे औरतें नहीं खाएंगे। जिंदा पैदा हुआ तो, और अगर इत्तेफाक से वो वहीं है, मैतन मैत और मैत दोनों एक ही बात है, दोनों तलफ़ुज़ है मुर्दा, मैतन मैतन दोनों भी खिरात भी है, पढ़ भी सकते हैं। अगर मुर्दा पैदा हो जाए तो कहते हैं कि फहम फी ही शुरका, उसमें मर्द भी शरीक हैं औरतें भी शरीक हैं, सबका हिस्सा है। इस किस्म की ये जो बयान करते हैं अल्लाह ताला इसकी भी सज़ा उसका बदला देकर रहेगा। अब ये सज़ा के मुस्ताक क्यों हैं, सज़ा में हिकमत क्या है, अल्लाह ताला हकीमुन आलिम खूब बेहतर जानते हैं। ये सज़ा का तायुन इनकी बदअमली पर ये भी हिकमत के मुताबिक है। इस तरह अब इस पर यह बात ये ख़त्म करते हैं
قد خسر الذين قتلوا, یقینا جن لوگوں نے اپنی اولاد کو مار ڈالا, چاہے کسی بھی عنوان سے, چاہے کسی بھی طریقے سے یا کسی بھی عقیدے سے, یہ نادانی ہے بھی ہے, ان کی بیوقوفی ہے, یقینا ان کو خسارہ اٹھانا پڑے گا, یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. اور یہ صفحان بغیر نادانی میں, بغیر علم کے, بغیر دلیل کے, بغیر حقیقت کے, اپنے وہم کی بنیاد پر, اور اس کی بھی سزا ملے گی, یہ بھی ناکام رہیں گے آخرت میں, جنہوں نے اللہ کے رزق کے طور پر عطا کی ہوئی ساری چیزوں کو اللہ کے اوپر اللہ کا فرمان یعنی دین کا نام دے کر حرام کر دیا. اس لیے ایک مرحلے میں آخر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے ہمارے حلال کو حلال سمجھتا ہو, حرام کو حرام جانتا ہو, ہمارے قبلہ کو مانتا ہو, ماں الفاظ ہیں, جو ہمارے ذبیحہ کو حلال سمجھتا ہو, ہمارے قبلے کو قبلہ مانتا ہو, یعنی یقین رکھ کر اس پہ یہ کرتا ہو, تو وہ بھی مسلمان, وہ مسلمان. قد ضلو, اس طریقے سے یہ خود بھٹک گئے, اور پھر دعویٰ ہے کہ ہم مذہب پرست ہیں, دیندار ہیں, چاہے کوئی بھی نام سے, راہب کی شکل میں ہو, پجاری کی شکل میں ہو, مزاور کی شکل میں ہو, کسی بھی شکل میں ہو, ہما کانو مہتدین, یہ ہدایت پر نہیں ہے. تو آج بھی بیشے قسم کے رسوم رواج کئی عنوان سے داخل ہوتے رہتے ہیں, وہاں پر بھی رسم و رواج سے بچنا, بچانے کی جو طریق تدبیر ہو سکتی ہے اس کو اختیار کرنا یہ دین ہے. اس قسم کے فتنے جب بڑھ جاتے ہیں تو علیحدہ اور خصوصی ارشادات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, ایسے وقت پر دین اسلام کی ایک سنت, ایک طریقے کے اوپر بھی سختی کے ساتھ اگر کوئی قائم ہے, سختی کے ساتھ اس لیے جب وہ رکتا ہے تو آس اڑوس پڑوس آس پاس کا معاشرہ اس کے اوپر برہم ہوتا ہے, دوری اختیار کرتے ہیں, نفرتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اختیار کرتا ہے تو اس کو شہیدوں کو جو شہادت کا درجہ ملتا ہے اس درجے کے برابر یعنی عظیم ثواب ملے گا. دین سمجھ کر اہتمام کیا, مصیبت اٹھایا. اب اگلی آیا تمہیں, جانوروں سے حلال کون سے ہیں, کیا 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 اللہ تعالیٰ نے, اب اس کی تفصیل اگلی آیا تمہیں. سبحان اللہ.